चंद्रयान-3 अब चांद पर है। प्रज्ञान रोवर अब विक्रम लैंडर से बाहर निकल चुका है और चांद की सतह पर चलने लगा है। तस्वीरें भेज रहा है। प्रज्ञान रोवर चांद की सतह का मुआयना कर रहा है, चांद पर जांच कर रहा है, पता कर रहा है कि चांद की मिट्टी में कौन से खनिज है। हालांकि इस बीच चांद पर मौजूद रोवर प्रज्ञान ने कुछ वॉइस मैसेज भी भेजे हैं, जिसे सुनकर इसरो के वैज्ञानिक भी हैरान हैं। आखिर इन वॉइस मैसेज में ऐसा क्या है जिसे सुनकर इसरो साइंटिस्ट दंग रह गए? चलिए जानते हैं। दरअसल भारत के चंद्रयान-3 के चांद के साउथ पोल पर सफल लैंडिंग को दुनिया सलाम कर रही है। ऐसे में यूरोपियन स्पेस एजेंसी यानी कि ESA की तरफ से भी भारत को बधाई दी गई है। अब इस एजेंसी के वैज्ञानिक ने बताया कि चंद्रयान-3 का लैंडर विक्रम धरती पर उसके स्टेशन के साथ कम्युनिकेट कर रहा है। चंद्रयान-3 के मिशन में ESA भी शामिल थी। उसकी तरफ से मिशन के लिए अंतरिक्ष में जरूरी गहन संचार के लिए मदद दी जा रही है। चंद्रयान-3 की लैंडिंग के बाद एजेंसी ने भी भारत को इस सफलता के लिए बधाई दी है। रेडियो एस्ट्रोनॉमर स्कॉट टिली ने एक वीडियो और एक ऑडियो अपने ट्विटर हैंडल पर पोस्ट किया है। इस ऑडियो के साथ ही उन्होंने बताया कि विक्रम लैंडर किस तरह से कम्युनिकेट कर रहा है। उन्होंने लिखा, ESA का कोरो ग्राउंड स्टेशन इस समय विक्रम लैंडर के साथ कम्युनिकेट कर रहा है। मैं अपने पेड़ों के जरिए इस लूनर सिग्नल पेश कर रहा हूं। विक्रम का सिग्नल मेरे पेड़ों के वजह से काफी कमजोर भी हो गया है, लेकिन फिर भी ये काफी दूर से आ रहा है। कोरो जो फ्रेंच गुयाना में है, ESA का एक अहम स्टेशन है। चंद्रयान-3 मिशन के लिए ESA फ्रेंच गुयाना में अपने कोरो स्टेशन और यूके में गोनहिली अर्थ स्टेशन लिमिटेड से लगातार कोऑर्डिनेट कर रहा है। ये स्टेशन नासा के डीप स्पेस नेटवर्क और इसरो के स्टेशनों के लिए सपोर्ट मुहैया कराते हैं। ऑस्ट्रेलिया के न्यू नॉर्सिया में ESA के 35 मीटर एंटीना ने लैंडिंग के दौरान एडिशनल ट्रैकिंग सपोर्ट किया था। अब ये इसरो के अपने ग्राउंड स्टेशन के लिए बैकअप के रूप में काम करता है। न्यू नॉर्सिया को स्टेशन और इसरो स्टेशन की तरह चंद्रयान-3 लैंडर से अहम सिग्नल मिले थे। इस सिग्नल की मदद से इसके स्वास्थ्य, जगह और इसकी ट्रेजेक्टरी के लिए भी और उसके बारे में भी जानकारी मिली। जैसे ही विक्रम लैंडर ने चांद के साउथ पोल पर टचडाउन किया, ESA की तरफ से भारत और इसरो के लिए मैसेज आया। ESA ने कहा कि इस ऐतिहासिक लैंडिंग के लिए इसरो को बधाई। ESA को चंद्रयान-3 मिशन का समर्थन करने पर गर्व है। हमारे ग्राउंड स्टेशन ESA के अपने अंतर्राष्ट्रीय साझेदारों के समर्थन का एक मुख्य तत्व है और हमें खुशी है कि इस गतिविधि के साथ हम इसरो और भारत के साथ ESA के संबंधों को और मजबूत कर रहे हैं। ये बधाई संदेश जर्मनी के डार्मस्टेट में ESA के ESOC मिशन ऑपरेशन सेंटर के डायरेक्टर रॉल्फ डेंसिंग की तरफ से भेजा गया था। हालांकि जिस तरीके की आवाज अब चांद से निकलकर सामने आ रही है, वो यहाँ पे ESA ने बताया। इसको लेकर देखिए आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है? आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद। अस्सलामुअलैकुम। मैं अल्तमस का अब्बा जान बोल रहा हूँ। जी आपका बेटा जो है जी ये तकलीफ ये बेइज्जती बहुत तकलीफ दे रही जी। और ये अगर फैल गया है ना तो हमारे बच्चों को इशारा बनाया जा रहा है। हाँ जी, हम आपको जब इसलिए फोन किए जी कि अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे की तालीम हैदराबाद में हो तो हम इंशाअल्लाह ताला हम तालीम का इंतजाम करने को तैयार हैं। ये आपका शुक्रिया है जी, लेकिन बच्चा है इतनी दूर तो पढ़ पाए न जानी। 7 साल का बच्चा है। LKG का सर, LKG बच्चा LKG का है जी। अगर आप क्या करते हैं, क्या काम करते हैं आप? मैं तो खेती बाड़ी करता हूँ। अच्छा, आपकी जमीन है क्या आपकी? जी 5-4 बीघे जमीन। अच्छी बात है। आप कहीं पर बच्चे को अपने स्कूल में डालिए। हम आपसे वादा कर रहे हैं कि हम उसको इंशाल्लाह आपकी पूरी मदद करेंगे। अच्छे से अच्छी तालीम अल्लाह दिलाएगा। हम आपको अल्लाह जो मुकाम शुक्रिया साहब। आप ये समझिए कि हम आपके भाई हैं। हम सियासी बात नहीं कर रहे हैं, हम ईमानदारी के साथ कह रहे हैं। अगर आपके बच्चे को आप किसी भी स्कूल में डालेंगे, अच्छे स्कूल में डालिए, उसको हम इंशाल्लाह अल्लाह उसको बहुत तालीम याफ्ता बनाएगा इंशाल्लाह। आप अकेले नहीं है भाई, हम भी आपके साथ शामिल हैं। हम कोई सियासी बात नहीं कर रहे, बार बार कह रहे हैं आपसे। जी जी
आप हमको अपना समझिए और जी। कहीं पर भी आपको अपने बच्चे की तालीम के लिए जरूरत पड़े जी आप हमको बताइए। हम तो आपको बोल रहे हैं, अगर आप आज नहीं तो कल कभी आपको हैदराबाद में बच्चे को पढ़ाना है, जी आप हमारी जिम्मेदारी लीजिए, आप पढ़ाएंगे लिखाएंगे, आप जैसा भी आप फैसला करें हमारे को मंजूर है। जी मगर ये गुजारिश है कि भाई उसकी तालीम तक मत करिए, जी तालीम जी जारी रखिए। जी और कभी भी आपको जरूरत पड़ी हमारी, आप हमारे सदर साहब है वहाँ जी। पर हॉस्पिटल साहब, जी उनको सर उनसे इत्तला करिए, हम हाजिर हो जाएंगे। अभी बच्चे की तबीयत कैसी है आपके? बच्चा वैसे डरा हुआ है, तो तबीयत तो ठीक है लेकिन डरा हुआ है। हाँ, जाहिर है। अच्छा ये आपने क्यों कंप्लेन क्यों नहीं की उस औरत के खिलाफ, टीचर के खिलाफ? कंप्लेन तो इसलिए नहीं की थी कि यहाँ जो है गांव का ज्यादा माहौल वैसा बनाने की कोशिश कर रहे थे कुछ लोग हिंदू मुस्लिम, अच्छा तो गांव में बैठ के यही मतलब निपटा लो बात को। फिर क्या लगा नहीं ये हिंदू मुस्लिम का मैटर नहीं होने का, एसओ साहब आए यहाँ पे, उन्होंने कहा कि उसी की जिसने गलती करी उसे सजा मिलेगी, तो फिर रात से तारीख दी था। क्या सजा मिलेगी उस औरत को? उसने तो बच्चे को सही नहीं तकलीफ दे दी। हाँ जी सारी दुनिया में वीडियो चला गया है, हमको देखकर दिल तकलीफ हो रही है। अजय परसों से खाना नहीं खाया पूरे घर ने। अच्छी बात है भाई, आप अपना ख्याल रखिए, हम तो आगे मिलेंगे आपसे जी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह आएंगे, आप दिल्ली से आएंगे, आगे आपसे मिलेंगे, बच्चे के सर पे हाथ रखते जाएंगे। आपकी औलाद जरूर है भाई, पर हमारे लिए भी वो बच्चा हमारा भी बच्चा है, वो समझे ना आप? जी हमारा भी हक आप तालीम का जारी रखिए भाई। जी इंशाल्लाह। हमारा नंबर आप ले लीजिए जी और हमको बताइए भाई, कभी भी आपको बच्चे के तालीम की जरूरत पड़ी, जी जी आधी रात को हाजिर है आपके पास। जी बहुत बहुत शुक्रिया, मैं आके मिलूंगा आपसे। इंशाल्लाह।